स्प्रिंग सीज़न, लेट विंटर से जब हम स्प्रिंग सीज़न में आते हैं तो हम देखते हैं कि शुरुआत होती है कफ, कोल्ड, स्नीजिंग, रनिंग नोज़, हे फीवर और अस्थमा जैसे प्रॉब्लम्स की। स्प्रिंग सीज़न में विंटर्स के कंपैरेटिवली एपेटाइट या डाइजेशन वीक हो जाता है। तो खाया हुआ मील या फूड जब पार्शली डाइजेस्ट होता है तो उससे बनने वाले जो टॉक्सिन्स या बाय प्रोडक्ट्स होते हैं वो फ्लैम के रूप में जनरेट होते हैं। साथ ही में सन एक्सपोजर उसको एक रूप देता है और सिम्टम्स दिखाता है बॉडी में कफ, कोल्ड, फ्लू, रनिंग नोज और अस्थमा के फॉर्म में। वो आपको इंडिकेशन देता है कि दिस इज़ द टाइम टू डिटॉक्स योर बॉडी। हमें स्प्रिंग सीजन में डाइट में कुछ चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए, जैसे कि डेयरी और डेयरी से बने प्रोडक्ट्स, स्वीट्स, डेजर्ट्स, हेवी नाइट मील्स, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, बेवरेजेस और फास्ट फूड। स्प्रिंग सीजन में हमें अपनी लाइफस्टाइल में डे स्लीपिंग को अवॉइड करना चाहिए। इसके साथ ही स्प्रिंग सीजन में कुछ चीज़ें जो हमें करनी चाहिए अपनी लाइफस्टाइल में, उसमें है गार्गलिंग, टंग स्क्रैपिंग, बॉडी ब्रशिंग एंड स्टीम इनहेलेशन एंड वर्कआउट्स। ये सभी लाइफस्टाइल और फूड हैबिट्स जब अपने डेली रूटीन में लेकर आएंगे तो इस सीजनल फ्लू से आप अपने आप को बचा पाएंगे। और अगर आप इस फ्लू के कांटेक्ट में आ जाते हैं और आपको सिम्टम्स जनरेट हो जाते हैं तो किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर से आप कंसल्ट करके अपना डिटॉक्स प्लान ले सकते हैं, जिसमें बहुत सारे नस्यम, उद्वर्तनम या वमन जैसे पंचकर्म थेरेपी के द्वारा आप बेनिफिट ले सकते हैं।